या अली मदात कैसे हैं आप लोग उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और परवरदिगार से दुआ है कि तमाम महब्बान एह बैत को सलामत रख और ऐसी नेक हस्तियाँ एल बैत आल मोहम्मद के दर से हमारा ताल्लुक़ और मजबूत रख और इमाम ज़माना के नातेम शुमार रखा तो जनाब आज हम लोग पहुंच गए हैं जनाब इमाम खुमैनी के मकबरे पर जो तहरान में मौजूद है जो ईरान का दारुल हुकूमत है तो आज हम यहाँ पर हाज़िरी देंगे और आपको बताएंगे भी इनके बारे में कि इमाम खुमैनी पहले सुप्रीम लीडर कहलाते हैं इनकलाब के इस्लामी इनकलाब जो ये लेकर आए थे कि 1979 में जो इनकलाब लेकर आए थे इमाम खुमैनी और आखिरी दम तक आ, 1989 एटी तक इनकलाब जो है रहा इनकी ज़िंदगी में और फिर अब तक जो है ईरान में कायम है आयतुल्ला खामनाई की नज़र में अब यहाँ से आपको लेकर चलते हैं अंदर फिर उसके बाद आपको एक अच्छा इसलिए आपको अब अंदर से दिखा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे इमाम खुमैनी के रोज़े पर ख़ास पर थ्रेड यही है कि हम इसको तबाह कर देंगे दुश्मन की तरफ से तो जो है वो धमकियाँ मिलती रहती हैं तो इस सिलसिले में यहाँ की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा टाइट है और किसी भी किस्म की जो है एक्टिविटी अगर इनको यहाँ पे महसूस होती है तो फ़ौर उस पर एक्टिव हो जाते है। हैं क्योंकि कहते यही हैं कि जो इंकलाब लाने वाले थे ईरान में वो यही इमाम बुमी हैं जिसकी वजह से आज जो है ईरान इतना बापरदा और बारदार और पूरी दुनिया में जो आँखों में आँखें डालकर बात कर रहा है तो बात यही है कि वो सिर्फ इमाम हुमैनी की बदौलत है तो लोग दुश्मन यही चाहता है कि इनका जो महवर है वो इमाम हुमैनी है तो इमाम हुमैनी का जो ये पूरा रकबा है पूरा एक वो जहाँ से ये ईरानी मुतवसल हैं इसको तबाह कर दो बर्बाद कर दो तहस नहस कर दो ताकि ये कौम गुमराह हो जाए और फिर जैसे ये लोग यूरोपियन माहौल जैसे पहले था जो उस ज़माने का बादशाह था शाह मोहम्मद रज़ा बलवी तो उस ज़माने में जो है फिर दोबारा ये वापस चले जाएँ और किस्म किस्म की जो है ये लोग चीज़ें करते रहते हैं और जैसे कि आप ये देख रहे होंगे कि ये इमाम हमनी के बेटे हैं और भतीजे हैं और इमाम कुमैनी की ख़ुद क़ब्र मुबारक है ये तो इमाम हमी को पहले तो यहाँ ईरान से जिला वतन कर दिया गया फिर आप जंग के बाद आ, इराक चले गए थे इराक़ में फिर आपने वहाँ पे तालीम हासिल की और जो बड़े बड़े हज के लिए या उम्र के लिए जाया करते थे तो वो इमाम खुमैनी के पास से इराक से होते हुए जाते थे तो इमाम खुमैनी वहाँ से उनको जो है वो ब्रीफिंग देते थे इस्लाम के लिए इनकलाब कैसे लेके आना है तो फिर जब ये एजेंसीियों को पता चली ये बात कि इमाम खुमैनी यहाँ से भी जो है बैठ आ, कुछ इस्लामी उसके लिए काम कर रहे हैं तो इमाम कुमैनी को फिर इराक़ से भी जो है वो जलावतन कर दिया गया फिर वो फ्रांस चले गए थे फिर फ्रांस में कहते हैं कि छः महीना तक वहाँ पे उन्होंने ज़िंदगी गुजारी छः महीने बाद जब इमाम कुमैनी ईरान तहरान एयरपोर्ट पे लैंड हुए थे जब कदम रखा था तो इनका इस्तकबाल करने के लिए उस वक्त दस लाख का मजुम आया था तो ईरान में पूरी इतनी सख्त सिक्योरिटी यानी उस वक्त फ़ौज थी तो उस वक्त की फ़ौज ने भी हथियार डाल दिए थे इमाम हुमैनी के सामने फिर इमाम का को कैद भी किया गया कैद में भी रखा गया तो जब एंड में जब इमाम कामी का इंतकाल हुआ तो जो नमाज जनाज़ा कहते हैं पढ़ाई गई वो इमाम ज़माना ने खुद शिरकत की थी इनके जनाजे में आके तो ये एक बहुत बड़ी सादत की बात है कि इमाम कमैनी जो है इमाम ज़माना की एक नाइबीन में से रहे हैं जो इतना बड़ा इन्होंने कारनामा अंजाम दिया अपनी ज़िंदगी में और किसी ने इमाम को से यही बात पूछी कि आप इनकलाब कैसे लेकर आए थे मैं भी चाहता हूं कि मैं भी इनकलाब लेकर आऊं तो, इन, तो उस वक्त इमाम हमी ने उस शख्स को कहा कि पहले अपने अंदर इनकलाब लेकर आओ बाहर ख़ुद ही इनकलाब आ जाएगा तो बताने का मकसद और समझाने का मकसद और शेयर करने का मकसद यही है कि हम भी जो हैं वो कारनामे अंजाम दें अपनी ज़िंदगी में जैसे इमाम ज़माना और अहल बैठ खुश हों ताकि मरते दम तक हमारा भी ऐसा नाम रोशन हो इमाम जमाना हमसे खुश हों और राज़ी रहें तो आज की वीडियो यहीं पे अख्ताम करते हैं इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में दुआओं में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज